सर्दियों में ना मैं ये 100% नेचुरल काढ़ा ज़रूर पीती हूँ। ये इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है। सबसे पहले आंवले को अच्छे से ग्रेट करें, फिर पानी को बॉईल करें और उसमें डालें आंवला और बाकी के स्पाइसेस जिनके डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। 3 से 4 मिनट तक अच्छा बॉईल करें। दूसरी तरफ ले कच्ची हल्दी और अदरक अच्छे से पीसे और इसको भी ऐड करें पानी के अंदर और 3 से 4 मिनट तक इसको आप पकाएं। आप ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताएं। एंड में डालें शहद और उसी के साथ थोड़ा सा काला नमक। अब आप इसको छानें और गरम गरम आंवला काढ़ा बनके तैयार है।